الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينأون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام علیکم دوستو ایک بار پھر حاضر ہوئے ہیں آپ کی خدمت میں اپنے پروگرام کو لے کر پروگرام میں آپ کا سواگت ہے پچھلے پروگرام میں ہم آپ کے سامنے گفتگو کر رہے تھے مجسمہ سازی کے سلسلے میں کہ اگر کوئی انسان جو ہے وہ کسی انسان یا حیوان کے جسم کو بناتا ہے اس کے کیا احکام ہیں وہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے آج ہم آپ کے سامنے ایک نئی گفتگو شروع کرنے والے ہیں اور ایک نئے موضوع کو نئے وشے کو آپ کے سامنے پیش کریں گے جو ہمارے ہندوستان میں بہت ہی زیادہ پایا جاتا ہے البتہ دوسری جگہوں پر بھی پایا جاتا ہے لیکن ہندوستان میں بھی جو ہے اس کی کمی نہیں ہے وہ کیا ہے وہ جادو اور ٹونا آج آپ دیکھیں جادو اور ٹونے کے سلسلے میں جو ہے وہ ہندوستان میں کتنا جو ہے وہ اس چیز کا کاروبار بڑھا ہوا ہے مختلف مقامات پر مختلف طریقے کے لوگ جو ہیں وہ اس کام کو انجام دیتے ہیں بلکہ باقاعدہ آج کل تو اس زمانے میں بعض لوگوں کا یہ پیشہ بن گیا ہے وہ اسی کام کو کرتے ہیں لوگوں سے جو وہ پیسہ ہڑپتے ہیں پیسے کو لوگوں سے لوٹتے ہیں اور اس کے بدلے میں جو ہے وہ ان کے لیے اس طریقے کے کام انجام دیتے ہیں اور لوگ بھی جو ہے وہ کبھی دوسروں کو برباد کرانے کے لیے کبھی جو ہے وہ کسی کے گھر میں لڑائی کرانے کے لیے مختلف ارادوں سے جو ہے وہ ایسے لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں اور کیا کرتے ہیں لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان سے اپنی دشمنی نکالنے کی کوششیں کرتے ہیں اس طریقے کی چیزیں ایک طرف تو یہ جادو ٹونا یعنی کسی پر جو ہے عام طور پر اپنے یہاں لفظ استعمال کیا جاتا ہے کسی پر کچھ کروا دینا اور عام طور پر جو ہے وہ لوگ بھی اس بات کی شکایت کرتے ہیں کہ جناب کاروبار نہیں چل رہا ہے گھر میں لڑائیاں ہو رہی ہیں اور گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے پیسہ نہیں آتا ہے پیسہ آتا بھی ہے تو رکتا نہیں ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس طرح کی مشکلات نوجوان اور جوان حضرات آتے ہیں آنے کے بعد بیان کرتے ہیں کہ جناب جو ہے وہ لگتا ہے کسی نے کروا دیا ہے فائل کھول دیجئے اس طریقے کی باتیں جو ہیں وہ پیش آتی ہیں البتہ میں سب سے پہلے تو دوستوں کے لیے اور نوجوانوں کے لیے اور سبھی حضرات کے لیے جو ہے وہ یہ بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ان تمام چیزوں کو دور کرنے کے لیے گویا برائیوں کو اور ان تمام شروں کو اپنے آپ سے اپنے گھر سے دور کرنے کے لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے گھروں کو قرآن کی تلاوت سے نمازوں سے اور دعاؤں سے جو ہے وہ منور کریں گھروں میں قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے تاکہ برائیاں وہاں سے دور ہو جائیں نحوستیں وہاں سے دور ہو جائیں اور گھر میں جو ہے وہ برکت رہے گھر نورانی ہو جائے اس لیے کہ روایات میں ہمیں ملتا ہے کہ جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے وہ آسمان والوں کو اس طریقے سے چمکتا ہے جس طریقے سے زمین والوں کو ستارے چمکتے ہیں ایک چیز دوسری چیز یہ کہ دعائیں پڑھنی چاہیے اور نماز جو ہے وہ گھروں میں پڑھنی چاہیے البتہ گھروں میں جو نماز میں پڑھنے کے لیے کہہ رہا ہوں اس کا مقصد یہ ہے کہ گھر کے جتنے بھی افراد ہیں سب کے سب کو نمازی ہونا چاہیے
रोज़ेदार होना चाहिए, रमज़ान का महीना आए तो रोज़े रखें, परहेज़गार होना चाहिए, मुत्तकी होना चाहिए, गुनाहों से दूरी इख्तियार करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें। दूसरी, घर में नमाज़ पढ़ने का दूसरा मतलब ये है कि इंसान वाजिब नमाज़ों को घर में पढ़े, वाजिब नमाज़ों को, माजरा चाहता हूँ, इंसान जो है वो वाजिब नमाज़ों को मस्जिद में बाजमात अदा करें, और मुस्तहब नमाज़ें मिसाल के तौर पर नमाज़ शब है उसको घर में पढ़े। तो क्या होता है, इंसान का घर जो है वो नूरानी रहता है, इंसान के घर में बरकतें रहती हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ है इस सहर और जादू को दूर करने के लिए, जादू टोने को दूर करने के लिए कि ये जो है घर में दाखिल ही ना हो सके, ये जो है कुरान की तिलावत और नेक आमाल हैं, एक चीज़। दूसरे जो है वो जादू टोना आमतौर पर जो है वो नज़रबंदी के तौर पर भी जो है अपने यहाँ पर दिखाया जाता है, या इसी तरीके से जो है वो आज अक्ल आम तौर पर देखा जाता है नज़रबंदी के ज़रिए से। कुछ लोग जादू दिखाने के लिए आते हैं और आने के बाद जो है वो बच्चे की गर्दन काट देते हैं, फिर गर्दन को जोड़ देते हैं। उसी तरीके से जो है वो मेले और उर्स वग़ैरह में आमतौर पर इस चीज़ को देखा जाता है कि एक इंसान को लिटाते हैं, उसके बाद जो है बीच में से उसके पेट को काट देते हैं। इस तरीके की चीज़ें जो हैं वो देखने को मिलती हैं और बहुत ज़्यादा देखी जाती हैं। मैंने भी अपने बचपन में जो है वो कभी देखा था कि महल्ले में जो है वो कोई जादू दिखाने के लिए आया, और उसके बाद जो है एक लड़के को आगे बुलाता है, जवान लड़के को, उससे कहता है कि तेरे जहेज़ का सामान मंगा देता हूँ, और वो जो है एक टोकरे के नीचे से नए नए जोड़े निकालता है, टीवी निकालता है, रेडियो निकालता है, सारे सामान जो है वो जहेज़ के निकाल के रख देता है। या इसी तरीके से जो है वो अंडे को सर पर रखते हैं, नाक से निकाल देते हैं, या जो है वो पैसे का सिक्का जो है वो सर पर रखते हैं, उसके बाद जो है उसको नाक से निकाल दिया जाता है, या इसी तरीके से जो है वो कबूतर को सर पर रखा और किसी की नाक से निकाल दिया। इस तरीके की ये नज़रबंदियाँ ये जो है वो बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं, एक चीज़ तो ये। और एक ये जो हमने भी आपके सामने बयान की, यही जिसको हमारे यहाँ जो कहते हैं किसी पर कुछ करवा देना। अब वो जो है वो चाहे कुछ लिखने के ज़रिए से हो, या किसी की तरफ फूंक मारने के ज़रिए से हो, या किसी को कुछ खिलाने के ज़रिए से हो, या किसी को जो है वो ख्वाब के ज़रिए से हो, या किसी रूह को हाज़िर करने के ज़रिए, जिन्नात को हाज़िर करने के ज़रिए, जिन्नात को अपने कब्ज़े में लेने के ज़रिए, ये मुख्तलिफ़ तरीक़े जो हैं वो पाए जाते हैं, लेकिन जो है वो शरीयत में इनका हुक्म मौजूद है। चुनांचे जो है यहाँ पर हमें एक वाक़िया भी मिलता है, और वो ये कि इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक जादूगर जो है वो मिट्टी लाता था, और सड़ी हुई मिट्टी से जो है वो लोगों के सामने वहीं पर बिच्छू पैदा करके दिखाता था। एक मरतबा इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने भी देखा, देखने के बाद जो है इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने उसके जादू को जो उसने लोगों के सामने किया था उसको बातिल कर दिया। आपने कहा कि ये तूने नहीं, अल्लाह ने पैदा किए हैं, अगर तूने पैदा किए हैं तो बता कि इनमें से नर कौन है और मादा कौन है, मुजक्कर कौन है और मुअन्नस कौन है। वो ये बताने से आजिज़ हो गया। इमाम ने एक इशारा किया तो उनमें से नर एक तरफ हो गए और मादा एक तरफ हो गए। गोया जो है वो दीन इस्लाम जादू टोने से मना करता है और रोकता है। यहाँ पर जो है वो इसके अहकाम पाए जाते हैं जिसको हम आपके सामने बयान करेंगे। सबसे पहला तो हुक्म ये है कि जादू टोना सीखना और सिखाना और उसके ज़रिए से जो है वो पैसा कमाना सबका सब हराम है। मिसाल के तौर पर कोई इंसान जाता है, जाने के बाद जो है वो किसी से जादू सीखता है ताकि जो है उसके ज़रिए से बाद में जादू करे और फिर पैसा कमाए, ये काम शरीयत की नज़र में हराम है। या कोई इंसान जो है वो दूसरे लोगों को जादू सिखाता है, उसके लिए सिखाना भी हराम है। और इसी तरीके से जादू के ज़रिए से जो है वो पैसा लेना भी हराम है। यहाँ तक कि खुद जादू सिखाने के ज़रिए भी अगर कोई इंसान पैसा हासिल करता है तो ये काम हराम है। दूसरा मसला ये है कि जिन्नात को अपने कब्ज़े में करना, फरिश्तों को हाजिर करना, रूह को हाजिर करना, या इसी तरीके से और जो काम हैं जो जादू में शुमार होते हैं, ये सब सारे काम भी जो हैं वो शरीयत की नज़र में हराम हैं। इसी तरीके से जो है वो जादूगरी
यानी जो है वो नज़रबंदी कर देना, हकीकत कुछ और है, लोगों के सामने कुछ और दिखाना, ये भी जो है वो सहर से मुलहक है, यानी ये भी जादू में शुमार होती है। और इसका हुक्म भी वही है कि जो जादूगरी का हुक्म है। जादूगरी आमतौर पर जो हमारे यहाँ कहते हैं किसी पर कुछ करवा देना, अब वो चाहे लड़ाई झगड़ा हो करने के लिए, या उसको बीमार करने के लिए, या उसके कारोबार को ख़राब करने के लिए, किसी भी उनवान से किसी पर कुछ करा देना, ये भी हराम है। और इसी तरीके से नज़रबंदी वगैरह जो की जाती है और दूसरे लोगों को धोखा दिया जाता है और उसके ज़रिए से उनसे पैसा कमाया जाता है, ये भी शरीयत की नज़र में हराम है। मिसाल के तौर पर जो है वो बाज़ लोग इतनी जल्दी से हरकत करते हैं या कुछ आमाल अंजाम देते हैं कि लोग समझ नहीं पाते हैं कि हुआ क्या है, हकीकत कुछ और होती है लेकिन लोगों को कुछ और नज़र आता है। ये सारे काम जो है शरीयत की निगाह में जायज़ नहीं है। क्यों? इनके ज़रिए से जो है वो एक इंसान दूसरे इंसान को धोखा दे रहा है और उस धोखे के ज़रिए से जो है वो उससे पैसे कमा रहा है। ना शरीयत की निगाह में ये काम जायज़ है और ना ही शरीयत की निगाह में जो है वो इस तरीके की कमाई जायज़ है, बल्कि दीन इस्लाम जो है वो एक ऐसी कमाई और एक ऐसे पैसे का और एक ऐसी रोज़ी का और ऐसे रिज़्क को कहता है, हासिल करने के लिए कहता है कि जो मुकम्मल हलाल होनी चाहिए, जिसमें किसी तरीके का धोखा शामिल नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर जो है वो एक सवाल है जो हम आपके सामने बयान करेंगे, सवाल किया गया है और फिर उसका जवाब भी आपके सामने पेश करेंगे। सवाल ये है कि अगर कोई इंसान किसी पर जादू कर देता है, किसी पर कोई कुछ करा देता है और एक दूसरा शख्स जो है वो उसको निजात दे सकता है, लेकिन निजात देने के लिए जो है उसको भी जादू करना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर किसी इंसान ने किसी पर जादू किया, टोना किया और उस पर जो है वो कुछ कर दिया। अब एक इंसान ऐसा है कि जो जादू के ज़रिए ही जो है उसको बचा सकता है, उसकी जान को बचा सकता है, या मिसाल के तौर पर उसकी अक्ल पर कुछ का किया गया है तो उसकी अक्ल को बचा सकता है। तो यहाँ पर सवाल ये किया गया है कि क्या जो शख्स उसको निजात दे सकता है उसके लिए ये बात जायज़ है कि वो उसकी जान को बचाने के लिए जादू करे। क्यों? इसलिए कि एक शख्स ने उस पर जादू किया है, अब उसको जादू को काटने के लिए ये दूसरा शख्स भी जादू करेगा और इस जादू के ज़रिए उसके जादू को काटेगा और जिस पर जादू किया गया है उसकी जान को बचा लेगा। तो यहाँ पर चूंकि शरीयत इस्लाम में जादू करना जायज़ नहीं है, शरीयत इस्लाम की नज़र में टोना जायज़ नहीं है। क्यों? इसलिए कि ये जो है लोगों को धोखा देना है, तो शरीयत इस्लाम की नज़र में जायज़ नहीं है। चूंकि जायज़ नहीं है तो ऐसी सूरत में क्या है, जबकि किसी की जान का मसला फंसा हुआ है और उसकी जान को भी सिर्फ़ इसी जादू के ज़रिए से बचाया जा सकता है। यहाँ पर फुकहा फरमाते हैं कि अगर उसकी जान को बचाना डिपेंड हो गया हो सिर्फ़ जादू करने पर, यानी उसकी जान को बचाने के लिए एक शख्स जादू करे और उस जादू के ज़रिए से पहले वाले जादू को काटे और उसकी जान को निजात दे, उसको बचाए, अगर ये बात सिर्फ इसी पर डिपेंड हो जाए, इसके अलावा उसकी जान को बचाने का कोई और रास्ता ना हो, तो चूँकि जान को बचाना ज़्यादा अहम है, ज़्यादा ज़रूरी है, लिहाजा ये शख्स जो है जादू के ज़रिए से पहले जादू को बातिल कर सकता है और इसकी जान को बचा सकता है। इसके लिए जो है वो जायज़ है, कोई मुश्किल नहीं है, किसी तरीके का हरज नहीं पाया जाता है। दोस्तों, ये जादू टोने के बारे में मुख्तसर से मसाइल हमने आपके सामने बयान किए। अलबत्ता यहाँ पर ये बात भी अर्ज़ कर देता हूँ कि अगर जो है कोई इंसान जादू दिखाने के लिए आता है और लोग जो हैं वो उसका जादू देखने के लिए खड़े होते हैं, और जादू देखने के लिए जब खड़े होते हैं तो उसके ज़रिए से जो है वो लोगों से पैसा कमाता है, लोग उसको पैसा भी देते हैं और लोगों की वजह से जो है उसका कारोबार अच्छा चलता है, तो ऐसी सूरत में जो है लोग भी गुनाहगार हो सकते हैं, लिहाजा उनको भी जो है वो इस काम से परहेज़ करना चाहिए। यानी अगर कोई जादू दिखाने आता है तो बेहतर ये है कि उसके जादू को ना देखें, लेकिन अगर बाज़ अफराद ऐसे हों कि जो उनको सरनेगुं करने के लिए उनकी जो काम अंजाम देते हैं उसकी हकीकत को लोगों के सामने फाश करने के लिए और लोगों को बताने के लिए कि ये तुम्हारा बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये कोई और काम अंजाम नहीं दे रहे हैं बल्कि धोखा देकर तुमसे पैसा लूट रहे हैं, अगर कोई इंसान इस नीयत से
उसको देखे और वाकई उसके पास इतनी ताकत हो, इतनी सलाहियत हो कि वो उसको देखकर जो है वो समझ जाए, और समझने के बाद जो है वो ये उसको ये मालूम हो जाए कि ये लोग क्या करते हैं और इनका तरीक़ेकार क्या है और इसका जवाब किस तरीके से दिया जा सकता है, इसकी हकीकत लोगों को किस तरीके से बयान की जा सकती है, तो वो लोग जो हैं देख सकते हैं, वरना जो है वो दूसरे लोगों के लिए देखना सही नहीं है। दोस्तों, हमारा आज का प्रोग्राम यहीं पर तमाम होता है। अगले प्रोग्राम में फिर आपके सामने हाजिर होंगे और हमारी गुफ्तगू दूसरे मसाइल के सिलसिले में आपके सामने होगी, यानी दूसरे गुनाह, कुछ ऐसे गुनाह जो खेल से मुताल्लिक हैं या दूसरी चीज़ों से मुताल्लिक हैं, हम उनको आपके सामने बयान करेंगे और उनके अहकाम भी शरीयत की निगाह में जो बयान किए गए हैं उनको बताएंगे। तब तक के लिए आपसे खुदाफ़िज़ चाहते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا وأستغفرك لما تعلم وأسألك خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم فإنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب برحمتك يا أرحم الراحمين